जब आपको हिचकी आती है तो आपको कहा जाता है कि कोई आपको याद कर रहा है, लेकिन क्या आपको इसका बायोलॉजिकल रीजन पता है? असल में हमारी बॉडी में लंग्स के नीचे डायफ्राम मसल्स होते हैं जो चेस्ट कैविटी को एब्डोमेन से अलग रखते हैं। डायफ्राम इनवॉलेंटरी कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है और हमारे वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से हिक की आवाज आती है, इसलिए इन्हें हिकअप्स कहा जाता है। हिचकियां मिनिमम 2 से 3 मिनट और मैक्सिमम 48 घंटों तक एक्टिव रह सकती हैं, लेकिन चार्ल्स ओसबोर्न ऐसे शख्स है जिन्हें हिकअप्स का सबसे लंबा अटैक हुआ। चार्ल्स को 1922 में हिचकियां आना स्टार्ट हुई और 1990 तक यानी 68 साल के अरसे तक नॉन स्टॉप हिचकियां आती रही। एक एस्टिमेट के मुताबिक चार्ल्स ओसबोर्न को 430 मिलियन बार हिचकियां आई। फाइनली उनकी डेथ से 1 साल पहले उनकी हिचकियां रुक गई।